Good morning students. How are you? Fine. Okay. Welcome to my online study. Today's topic complete the words sounds of O. Okay student, आज हम क्या पढ़ेंगे? Complete the word. कल हमने क्या किया था? Sounds of O की स्पेलिंग की थी. आज उसी स्पेलिंग के अंदर हम लोग क्या करेंगे? Complete the word करेंगे, जो हमारा लेसन नंबर है 20. ओके स्टूडेंट, अब ब्लैक बोर्ड पे देखो, इधर C डैश T, यहाँ पे हम लोग किसका यूज करेंगे? साउंड्स ऑफ O का. तो ये क्या बन जाएगा? COT, कोट. ओके स्टूडेंट, इसकी पिक भी देखो. कोट मीन्स क्या होती है? चारपाई. तो हम लोग यहाँ पे क्या यूज करेंगे? साउंड्स ऑफ O. तो इसकी स्पेलिंग क्या बन जाएगी? COT, कोट. नेक्स्ट देखो, D लिखा हुआ है. नेक्स्ट D और T, तो बीच में क्या आएगा इनके? DOT, डॉट. डॉट मीन्स होता है बिंदु. नेक्स्ट देखो, H डैश T. अब बताओ बच्चों, यहाँ पे क्या आएगा? किसका यूज करेंगे हम लोग? साउंड्स ऑफ O का. तो यहाँ पे क्या लिख देंगे? साउंड्स ऑफ O. HOT, हॉट. नेक्स्ट देखो, NOT, नॉट. नेक्स्ट है हमारा, ओके सर, आप लोग बोलो बेटा क्या आएगा? P डैश T. P के आगे हम लोग क्या लिखेंगे? इधर देखो, यहाँ पे भी O लिखा है, यहाँ पे भी O लिखा है, यहाँ पे भी लिखा है, यहाँ लिखा है. अब यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग? O. तो ये क्या बन जाएगा? POT, पोट. ओके स्टूडेंट्स, रिपीट करते हैं यहाँ से. COT, कोट. DOT, डॉट. HOT, हॉट. NOT, नोट. एंड POT, पोट. क्या है ये हमारा? साउंड्स ऑफ O के अंदर कंप्लीट द वर्ड्स. ओके स्टूडेंट्स, आप लोगों को ये अपनी इंग्लिश की नोटबुक में इसे राइट करना है. ओके स्टूडेंट्स, राइट करने के साथ साथ इसे लर्न भी करना है, और सभी बच्चों ने अपना डेली का होमवर्क कंप्लीट करना है. ओके स्टूडेंट्स, ओके बाय.